નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ છ વિષય છે હિન્દી તેમાં પેલા સેમેસ્ટરમાં પાઠ બીજો આ પાઠનું નામ છે એક જગત એક લોક આ પાઠના સ્વ અધ્યયન પોતેના પ્રશ્નો અને તેમના જવાબોનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો લાઈક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઇકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક પર મળી શકે તો ચાલો પાઠ બીજો આ પાઠનું નામ છે એક જગત એક લોક તેમાં પેલો પ્રશ્ન સહી વિકલ્પ ચૂનક બોક્સ કા નિશાન કીજીએ પેલો कवि किसको हमारा धर्म मानते हैं क्षमता सभी मनुष्य किसका निशान लहराएंगे विश्व शांति प्रश्न राग शब्द शब्द का समानार्थी पहचानिए गीत चौथा प्रश्न मान शब्द का विलोम शब्द पहचानिए मान तो विरोधी शब्द अपमान गलत जोड़ पहचानिए खोटी से दिया अंधेरा छठो प्रश्न निस्दिन घर घर में क्या गुंज रहा है मधुर श्रेष्ठ मानते हैं विश्व बंधुत्व प्रश्न नंबर शब्दों का प्रयोग करके वाक्य लिखिए सूर्य सूर्य काफी चमक रहा है अस्थि अस्थियों का गंगा में विसर्जन किया जाता है प्राण चुहा बिल्ली को देखकर प्राण बचाकर भागा हर्ष आपको देखकर हमें बहुत हर्ष हुआ त्यार नंबर तीनों अविभाग प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला प्रश्न हमारा धर्म क्या होना चाहिए सबकी प्रगति हो सबको न्याय मिले और मानवता की रक्षा हो यही हमारा धर्म होना चाहिए बीजो प्रश्न एक रक्त का अर्थ समझाइए मनुष्य चाहे किसी भी देश जाति और धर्म का हो उसके रक्त का रंग लाल ही होता है रक्त के रंग की समानता से साबित होता है कि पूरी मनुष्य जाति एक है भले ही हमारे रूप रंग भिन्न हो पर फिर से हम सब एक हैं। त्रीजो प्रश्न प्रकृति के तत्वों की सूची बनाइए इस काव्य में प्रकृति के तत्व चंद्रमा सूर्य भूमि आकाश हवा और पानी है चौथो तो प्रश्न आप इस काव्य को और कौन कौन से शीर्षक देना चाहेंगे हम इसके अलावा काव्य को ये शीर्षक देना चाहेंगे एक विश्व एक तरह तथा हम सब विश्व बंधु त्यारो विभाग प्रश्नों तो के उत्तर लिखिए पहलो प्रश्न काव्य का शीर्षक एक जगत एक लोक ऐसा क्यों रखा गया है जवाब पूरे विश्व को एक ही सूर्य प्रकाश देता है विश्व में एक ही हवा चल रही है और पानी भी एक ही है सबके जीवन में सुख और दुख समान है सभी मनुष्यों का शरीर मांस और हड्डियों से बना है इस तरह कवि ने पूरे विश्व की एकता सिद्ध की है इसलिए इस काव्य का शीर्षक एक जगत एक लोक रखा गया है त्यार पे बीचो प्रश्न सभी नदियां अलग अलग है फिर भी कवि क्यों कहते हैं कि एक ही पानी सभी नदियों के पानी की वैज्ञानिक संरचना एक जैसी है सभी नदियों के पानी का मनुष्य के लिए समान उपयोग है इसीलिए कवि अलग अलग नदियों के पानी को एक ही पानी कहते हैं प्रश्न नंबर चारो अविभाग के संदर्भ में पंक्तियां लिखिए पहला प्रश्न जीवन एक सुख दुख की कहानी है जीवन है सुख दुख की एक कहानी त्यार पीजी काव्य पंक्ति હર્ષ ગાયે હમરાગ સુહાને ત્રીજી પંક્તિ એક દેહ એક રક્ત ચોથી પંક્તિ રાષ્ટ્રો મેરા પાચમી પંક્તિ એક ચંદ્ર એક સૂર્ય એક ભૂમિ આસમાન ત્યાર પછી પ્રશ્ન તેનો બ વિભાગ કાવ્ય પંક્તિઓ કા ભાગ લીખીયે પેલી કાવ્ય પંક્તિ છે રાષ્ટ્રો મેક્ય ય कर्म हमारा प्रगति न्याय मानवता धर्म हमारा तो तेनो भावार्थ जो ये, संसार के सभी राष्ट्रों में एकता का भाव लाना ही हमारा सबसे बड़ा कर्तव्य है हम सब मिलकर प्रगति करें सबके साथ न्याय हो मानवता की रक्षा हो यही हमारा धर्म बने बीजी का व्य हर्ष परे गाये हम राग सुहाने समता और ममता के गीत तराने पावत हम आनंदित होकर सुंदर राग छेड़े हम समानता और पारस्परिक प्रेम के गीत गाए त्यार પછી प्रश्न नंबर पांच तीनों अविपाक निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द कोष्टक में से ढूंढकर लिखिए तो चलो જોઈએ भूमि जमीन सूर्य तो तेनो समानार्थी शब्द दिनकर तेज तो समान शब्द प्रकाश रक्त तो लहू जग दुनिया तराना गीत तिमिर तो अंधकार प्रश्न पांच नो बिभाग प्रश्न पांच अब दिए गए समानार्थी शब्दों में से किन्हीं पांच शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए तो चलो वाक्य बनाव्या छे ते जोइए राजा ने ब्राह्मण को जमीन दान में दी बीज वाक्य चारों ओर अंधकार फैला हुआ है त्रिज वाक्य सूर्य का प्रकाश चारों ओर फैलता है चौथा वाक्य

दास धरती तो गगन उन्नति तो अवन्नति तो चलो तेमना वाक्यों जो है पहला ना वाक्यों। सुख में सब साथ होते हैं दुख में कोई साथ नहीं देता मृत्यु सबकी निश्चित है जीवन अमूल्य है स्वामी के जीवन में मुश्किलें होती है दास स्वामी की रक्षा करता है धरती पर पत्थर पड़े थे गगन में पक्षी उड़ रहे थे देश की उन्नति हो रही है बुरे काम करने से हमारी अवनति होती है त्यार पछी प्रश्न नंबर छ रिक्त स्थानों की पूर्ति करके शब्द बनाइए सागर तो एवज रीते गागर मगर नागर चेठानी देवराने, सेठाने, नौकरानी पढ़कर सुनकर झोकर खाकर सुंदरता मधुरता उदारता वीरता खाता भारत छाता सोना प्रश्न नंबर सात दिए गए चोरस में से उदाहरण के अनुसार संज्ञा शब्द बनाइए और उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए तो चलो जो ये, कमल तालाब में कमल खिले है सागर सागर की शोभा दर्शनीय है भारत भारत विशाल देश है हिमालय हिमालय सबसे ऊंचा पर्वत है आरती शाम को मंदिर में आरती होती है गुलाब बगीचे में गुलाब के फूल खिले हैं। त्यार नंबर आठ चित्र देखकर उसके बारे में आठ दस वाकिया लिखिए तो चलो जुए यही चित्र गांव का है चित्र में कई सारे लोग दिखाई दे रहे हैं। चित्र में एक बैलगाड़ी दिखाई दे रही है चित्र में बैलगाड़ी पर एक आदमी बैठा हुआ दिखाई दे रहा है दो पनिहारी पानी लेकर जा रही है वहां पर एक मोर चल रहा है वह एक पेड़ के नीचे एक आदमी बैठा हुआ है दूर कहीं एक पनिहारी पानी भरने जा रही है त्यार नंबर नौ सही जोड़ मिलाइए तो चलो जुए पूर्ण विराम तो क्रम नंबर सात એક નિર્દેશક નવ કોષ્ટ ત્રણ ઇખરા ચાર એટલે કે અવતરણ ચિહ્ન જે તમે અહીં જોઈ શકો છો ક્રમ નંબર ચારમાં તેમની નિશાની અને દુહરા એટલે કે અવતરણ ચિહ્ન